पारसनाथ हिल सिर्फ अपनी प्राकृतिक सुंदरता और अपनी धार्मिक महत्व के लिए ही नहीं बल्कि यहाँ के खास पक्षियों और जानवरों के लिए भी मशहूर। आज हम आपको बताएंगे कि यहाँ पे कौन कौन जीव जंतु और पक्षी पाए जाते हैं। यहाँ आपको कई तरह के दुर्लभ और खूबसूरत पक्षी देखने को मिलेंगे, जैसे इंडियन पिट्टा, ब्लू थ्रश और रेड वेंटेड बुलबुल। पारसनाथ हिल की जंगलों में बंदरों की कई प्रजातियां देखने को मिलती है। यहाँ आपको बंदर आसानी से दिख जाए। यहाँ आपको रात में उल्लू और नाइट जैस की पक्षियों की आवाज सुनाई दे सकती है। क्या आपने पक्षियों और इस खास जानवरों को कभी देखा है? हमें कमेंट करके बताएं। और ऐसे ही और ट्रैवल अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।